गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो हम फिर से आ गए हैं टाटा एल्ट्रोज की एक और नई वीडियो लेके आपके साथ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो काफ़ी लोगों को एक इशू फील हो रहा है टाटा एल्ट्रोज में, वो है इसके फ्रंट साइड में, पैसेंजर साइड में आपको एक रैटलिंग साउंड फील हो रहा होगा, जो कि काफ़ी यूजर्स ने रिपोर्ट किया है और मैंने भी इसको फील किया था। लेकिन एक सिंपल ट्रिक की मदद से आप इसको सोल्व कर सकते हैं। इसमें बेसिकली जब गाड़ी हम चलाते हैं तो कुछ आरपीएम पे उसमें रैटलिंग साउंड हमें फील होता है, तो उसके लिए एक सॉल्यूशन है। बेसिकली उसको हम स्टार्ट करेंगे, वो बोनट से स्टार्ट करेंगे। तो हम सबसे पहले यहाँ पे, अगर आपको बोनट खोलने का नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे ड्राइवर साइड में ये बटन ने आपको दिया गया है, इसके लीवर को आप ऐसे ऊपर की तरफ खींचेंगे तो आपका बोनट ओपन हो जाएगा। तो अभी हम जाते हैं बोनट पे। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं कार के सामने। अब आपको बोनट खोलने के लिए यहाँ पे नीचे एक लीवर दिया गया है, उसको आप ऊपर की तरफ खींचेंगे तो आपका बोनट ऐसे खुल जाएगा। और फिर आपको यहाँ पे इसको लगाना होगा नीचे की तरफ। ये इसको ऐसे उठा के यहाँ पे नीचे एक वो दिया गया है पोर्ट, उसमें आपको लगा देना है। तो उसके बाद कुछ ऐसा आपको इसका इंजन दिखाई देगा। इसमें जो रैटलिंग साउंड आ रहा है उसका जो रूट कोज है वो यहाँ पे आप देख रहे हैं। आपको दूर से दिखा देता हूँ मैं फिर से। ये जो आपका एयर इनटेक का फिल्टर वाला यूनिट है, इस पे यहाँ पे एक बोल्ट जो है वो लूज है, जिसकी वजह से ये पोर्शन है वो आपका बॉडी के साथ बार बार टकराता है और रैटलिंग साउंड कोज करता है। तो इसके लिए सिंपल सोल्यूशन है, आपको इसको जो आपको ये बोल्ट दिया गया है इसको आपको टाइट करना है। इसके लिए आप किसी लोकल मैकेनिक के पास जा सकते हैं, या अगर आपके पास घर में टूल है, इसमें जो ये 12 या 13 नंबर का आप स्पैनर यूज कर सकते हैं। इसका जो मेन कोज रहा है वो ये हो सकता है कि टाटा जब इसका असेंबली कर रहा हो उस टाइम पे इसका जो टॉर्क गन है वो सही प्रकार से इस्तेमाल ना हुआ, जिसकी वजह से ये इशू काफी लोगों को फील हो रहा है। तो इसके लिए मैंने इसको टाइट किया, प्लस ये जो स्क्रूज थे इनको भी बोल्ट को टाइट किया। लेकिन अगर आप इनको टाइट करें तो इनको टाइट करते वक्त ध्यान रखना, क्योंकि ये प्लास्टिक में बॉडी में है तो ये टूट सकते हैं। तो इनको ज्यादा आप टाइट कसना नहीं है, इसको आप अच्छी तरीके से कस सकते हैं, जिसकी वजह से आपका रैटलिंग साउंड बिल्कुल रिजोल्व हो जाएगा। तो अभी हम इसका बोनट बंद करेंगे। ये देखिए बोनट बंद हो रहा है और आपने देखा इसका साउंड कितना जबरदस्त है। तो इससे आपको पता चलता है कि 5 स्टार रेटिंग कार है और कितना स्ट्रांगली टाटा ने इसको बिल्ड किया है। तो टाटा के लोहे में दम है। ये देखिए इसमें एक और अच्छा फीचर है, डोर जैसे आपके ओपन रहेंगे तो ऐसे ओपन शो होता है, तो ये काफी अच्छा है। तो दोस्तों आप इस प्रकार से अपना रैटलिंग साउंड का जो इशू है वो सोल्व कर सकते हैं। मेरा इसमें पूरी तरह सोल्व हो चुका है रैटलिंग साउंड का इशू। तो आप भी कमेंट में जरूर बताइएगा कि इस प्रोसेस को अपनाने के बाद आपके साउंड में कितनी कमी आई है या पूरी तरह से खत्म हो गया है। तो ये जरूर अपना कमेंट्स में शेयर कीजिएगा। और तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और अपना प्यार बनाए रखना। आगे फिर मिलते रहेंगे। थैंक यू।